सभी लोगों को प्रणाम। पहला आज आगे की रामायण आप लोगों के सामने। राज्य को देने को कहकर तुम्हें वन दिया, इस बात को मुझे लेस मात्र भी दुख नहीं है, परंतु तुम्हारे बिना भरत महाराज तथा प्रजा को बड़ा क्लेश होगा। हे तात, जो केवल पिता की आज्ञा हो तो माता को बड़ी जानकर वन को मत जाओ, किंतु यदि माता पिता दोनों ने वन जाने की आज्ञा दी हो तो तुम्हारे लिए 100 अयोध्याओं के समान वन है। वन के देवता पिता के समान होंगे, वन देवी माता होंगी, पशु पक्षी तुम्हारे चरणों की सेवा करेंगे। राजाओं को अंत में वनवास तो उचित ही है, परंतु तुम्हारी अवस्था देखकर दुख होता है। वन के बड़े भाग्य हैं और अयोध्या भाग्यहीन है, जो हे रघुवंश भूषण तुमने त्याग दी है। हे पुत्र, जो मैं यह कहूँ कि मुझको अपने साथ ले चलो तो तुम्हारे मन में संदेह होगा। हे पुत्र, तुम सभी के बहुत प्रिय हो, प्राणों के प्राण और हृदय के जीवन हो। ऐसे तुम कहते हो कि माता मैं वन को जाता हूँ। मैं यह वचन सुनकर पछताती हूँ। मैं यह सुनकर झूठा स्नेह बढ़ाकर हट तो नहीं करती, मैं तुम्हारी बलैया लेती हूँ। माता का नाता मान कर मेरी सुधि मत भूल जाना। कौशल्या बोली कि हे पुत्र, शुक्र, चंद्रमा, सूर्य, कुबेर, यम आदि देवता तुम्हारी रक्षा करें। हे राम, दंडक वन के सभी निवासी तुमको अत्यंत आनंद देने वाले हों। अग्नि, वायु, पवित्र यज्ञ का धुआं, ऋषियों के मुख से उच्चारित मंत्र सदा आचमन करने मैं तुम्हारी बलिहाली जाती हूँ। सब जगत के स्वामी, जगत के उत्पन्न करने वाले भगवान ब्रह्मा जी, ऋषिगण तथा असुरों के शत्रु भगवान वन में वास करते समय तुम्हारी रक्षा करें, मुझ पर यही कृपा करें। छहों समुद्र, सातों लोक, चारों वेद, तीनों लोक तथा 10 दिशाएं तुमको सुखदायक हों। हे राम, सब तुमको अनेक मंगल देने वाले हों और तुम्हारे अमंगलों को नाश करें। ऐसा कहकर माता ने सिर पर अक्षत छोड़कर तिलक किया और अपने हाथों से सुंदर वेश बनाया। श्री रामचंद्र जी के माथे पर चंदन आदि सुगंधित पदार्थ लगाए, जिससे वे अत्यंत शोभित हुए। श्री रामचंद्र जी की बाहों पर देवी देवताओं को मनाकर घाव और मूर्छा दूर करने वाली औषधियाँ बांधी और उन्हें विदा किया। उस समय की दशा कहीं नहीं जाती। आज का अध्याय पर समाप्त। जो केवल पितु आय सुताता, तो जनि जाहु जाने बड़ी माता। जो पितु मातु कहे वन जाना, तो कानन सत अवध समाना। पितु वन देव मातु वन देवी, खग मृग चरण सरोरुह सेवी। अंतहु उचित निपहि वन वासु, भय विलोक ही होई हरासु। बड़ भागी बनु अवध अभागी, जो रघुवंश तिलक तुम त्यागी। जो सुत कहो संग मोहि लेहूँ, तुम्हारे हृदय होई संदेहूँ। पुत परम प्रिय तुम सभी के, प्राण प्राण के जीवन जी के। ते तुम कहो मातु बन जाऊँ, मैं सुनि वचन पैठी पछताऊँ। यह विचारी नहीं करऊँ हटा, झूठ स्नेहु बढ़ाई। मानि मातु करनाथ बली, सुरति विसरि जनि जाई। शुक्र सोम रवि धर दयमादिक, रक्षा करहि तुम्हारी कनादिक। राम दंड कारण्य निवासी, तुम ही देहि ये सब सुख राशि। अग्नि वायु अरुधूम पुनीता, ऋषि मुख च्युत सब मंत्र विनीता। तुम ही आचमन करत सदाहि, रक्षा करहि राम बलि जाहि। सर्वलोक प्रभु सब जगकारी, विधि ऋषिगण सब के असुरारी। वनवासी रघुनंदन तो ही, पालहि कृपा करहि यह मोहि। ऋतु सागर सुतरी परु लोका, दिशा आदि तुम काहि विशोका। करहि राम अरुणा नाम मंगल, देहि बहुरी तब मिटहि अमंगल। अस कहीं सुत सिर अक्षत शेषा, जननी कर कीन्हो शुभ वेशा। चंदनादि सब गंध लगाए, राम माथ पह अति मन भावे। बाँधी औषधि भुजन में, देवी देव मनाया। विदा किए रघुवंश मणि, सदा कही नहीं जाय। सियावर रामचंद्र पद, जय शरणम शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम, मंगल भवन अमंगल हारी। उमा सहित जय जपत मुरारी।